गोदान जिउ दैमा गाथोना बॉडी दिखिए इसका बॉडी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम अभी आया हुए खेत में। आज से 3 दिन हो गया गाइस आते हुए, खेत में काम करते हुए। देखिए गाइस, बारिश में काम करना पड़ रहा है हमको। उधर देखिए, बहुत मजा आ रही है। तो गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। टुडे आई विल शो यू समथिंग ब्रांड न्यू। देखिए गाइस, कैसा हो गया छतरी। पूरा बैन हो गया। यही नहीं, अभी और सुनिए। सी गाइस, थागोनां अराय सम अराव जिउ गोदान जिउ दैमा गाथोनाव नोंनि दिङाखौ जावबोगोन नों जेबोला। नया है गाइस, ये ओरिजिनल है। अभी तो हमारे सिंगर ने प्रोड्यूस किया है। देखिए गाइस, कैसा हो गया। मैं धूप में काम करते करते पूरा जैसा हो गया अभी। ओके, हाँ, बहुत मजा आ रही है गाइस बारिश में काम करते हुए। बॉडी दिखिए इसका बॉडी। Yes guys! हाँ, तो गाइस हमको इधर फेंकना है। तो गाइस और भी है, उधर लाना पड़ गया हमको। इधर से 3 दिन हो गया गाइस। हाँ, लाइन जो इसको मैं गया था। अच्छा, हम लेके आने को जा रहा है। रास्ता देखिए गाइस, हालत रास्ता का हालत ही नहीं है। देखिए तो गाइस हम यहाँ से ले जा रहा है अभी। देखिए गाइस, बारिश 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 गाइस। लाओ लाओ लाओ। मेरा है। बहुत मजा आ रहा है गाइस। ये देखो क्या हो गया, खत्म हो गया। ये समेटना पड़ गया, इसको हम बांधना पड़ गया फिर से। बारिश में काम करने का मजा ही कुछ अलग है गाइस। बहुत मजा आ रही है यहाँ पे बारिश में काम करते हुए गाइस। थैंक यू बोलो बारिश को। थैंक यू गॉड। ओके ओके ओके, अभी बारिश में नहाने का मतलब बहाना मिल गया गाइस। ओए किधर है? देखिए गाइस, बारिश में डाल लगा रहा है अभी। खत्म गाइस, बारिश बारिश। देखिए सब लगा चुका है गाइस। देखिए गाइस, फुट बारिश हो रहा है अभी। उधर दिखाओ। तो गाइस हम बारिश में अभी भीग चुका है। तो
कुछ मतलब बीमार होने वाला हूँ, शायद ऐसा फीलिंग हो रहा है अभी। तो गाइस मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही था। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो गाइस, बाय बाय, सी यू।